हेलो फ्रेंड्स, कफ, साइनस या एलर्जिक सर्दी है आपको तो आप सही वीडियो देख रहे हो। प्लीज़ ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार, कैसे हैं आप सब। गाइज, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज जल नीति पे हम बात करने वाले हैं। जल नीति यानी कि एक योग का ही प्रकार है। योग में आंतरिक क्रिया को बहुत महत्व दिया गया है। आंतरिक क्रिया यानी कि हाइजीन को बहुत महत्व दिया गया है। उसे षट क्रिया कहा जाता है। उसी में से एक जल नीति है। जल नीति करते कैसे हैं, जल नीति करने से फ़ायदे क्या हो सकते हैं, उसे करने का प्रॉपर तरीका क्या रहता है, कब करना चाहिए, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो प्लीज़ ये वीडियो आप ज़रूर अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो फिर हमें जल नीति क्यों करनी चाहिए। जल नीति का सबसे बड़ा काम है कि नोज़ल कैविटीज़ क्लीन करने का ये काम करता है। सर्दी, खांसी, एलर्जी, साइनस की वजह से नोज़ल कैविटी ब्लॉक होती है क्योंकि म्यूकस क्लोज़ हो जाता है। म्यूकस क्लोज़ होने के बाद वो अच्छे से साफ़ नहीं होता, उसके कारण वो अंदर सड़ने लगता है और बाहर से हम जो एयर लेते हैं, पोल्यूशन, डस्ट, इन सब की वजह से वो थ्रोट इन्फेक्शन, ईयर इन्फेक्शन, इससे ये बढ़ जाता है। तो फिर जल नीति करने के बाद ये सब साफ़ हो जाता है और साथ में फेस पे भी बहुत ग्लो आता है क्योंकि ऑक्सीजन पूरी तरह से आपके फेस में, सर में, सब जगह पे अच्छे से सप्लाई होता है। इसकी वजह से फेस में भी बहुत ज़्यादा ग्लो आने लगता है जल नीति करने के बाद। और हम प्राणायाम, मेडिटेशन ये सब अच्छे से कर पाते हैं। इसकी वजह से इसका इफ़ेक्ट फेस पे अच्छे से दिखने को मिलता है। अब जल नीति करने के लिए हमें क्या चाहिए, सिर्फ 4 चीज़ें चाहिए रहती है। वो क्या क्या है ये मैं आपको बता दूंगी। जल नीति पॉट, हैंकी, नैपकिन और गुनगुना पानी जो आपके बॉडी टेम्परेचर जितना हो। एक गिलास यहाँ पे मैं पानी ले रही हूँ, गुनगुना पानी, और उसमें नमक 2 चुटकी जाएगा। इस पानी का टेस्ट हमारे आंसू जैसा रहना चाहिए। हमारे आंसू जितने जैसे रहते हैं उस तरीके का इसका टेस्ट रहना चाहिए। जल नीति पॉट में पानी डाल रही हूँ। एक साइड के लिए 1 गिलास और दूसरे साइड के लिए और 1 गिलास पानी लगेगा। और ये ध्यान रखना है, जब हम गुनगुना पानी ले रहे हैं वो अपने बॉडी टेम्परेचर का रहना चाहिए। जब हम मतलब आपके आंसू जैसे नमकीन रहते हैं और जितना उनका टेम्परेचर रहता है सेम उसका भी टेम्परेचर उतना ही रहना चाहिए। नमक डालने से अंदर की स्किन को कुछ हानि नहीं हो सकती और क्लीन होने में नमक से मदद हो सकती है। सिर्फ नमक का काम यही है। ये जल नीति पात्र है, आपको यह ऑनलाइन इजीली मिल जाएगा। ये प्लास्टिक में भी आता है, स्टील, बहुत सारी इसकी वैरायटीज़ है। आपको जैसा चाहिए आप वैसा ले सकते हो। इन्होंने सिंपली यहाँ पे एक हैंडल दिया है, ऊपर की साइड पूरी ओपन है और ये वाला जो साइड है ये हमें अपने नोज़ के ऊपर लगाना है। ये इसका अपने से राइट हैंड और राइट साइड को ये ऐसे लगाना है और लेफ़्ट से वो पानी बाहर आ जाएगा। आपका डर सिर्फ 1 सेकंड का होगा। ये करने के बाद आपका डर पूरा निकल जाएगा। ट्रस्ट में ये बहुत ईजी है। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है, जब आप ये कर रहे हो तो फिर आपका मुंह खुला होना चाहिए क्योंकि आप सांस नाक से तो नहीं ले सकते। खड़े होके कर रहे हो तो फिर भी हल्के से आपको थोड़ा आगे झुकना है। अपना गर्दन एक साइड पे थोड़ा झुकाना है। ये साइड अपने नोज़ के लेफ़्ट साइड में लगाना है और राइट से वो पानी बाहर आ जाएगा। जब भी जल नीति करते हो उसके बाद आपको कपालभाति अच्छे से करनी है, मिनिमम 5 मिनट्स, क्योंकि अंदर जो पानी रहा थोड़ा बहुत बचा हुआ है वो बाहर आ जाएगा। और
जल नीति करने के बाद आप अपने नैपकिन से पूरा छींक के बाहर, मतलब खांसी जब आती है, जब सर्दी होती है, हम अपना नोज़ कैसे साफ़ करते हैं उसी हिसाब से हम वो हैंकी अपने नोज़ पे लगा के उसे साफ़ करना है। जस्ट लाइक ये ऐसे ज़ोर ज़ोर से आप जब बाहर सांस फेंकोगे तब पानी बाहर आ जाएगा। बैठ के जल नीति कैसे करते हैं ये हम देखेंगे। राइट नोस्ट्रल में अगर पानी डालना है तो फिर राइट हैंड में ही जल नीति पॉट लेना है और लेफ़्ट हैंड पैर को लगाना है, राइट पैर को, और पानी अंदर डालते वक्त अपना मुंह खुला होना चाहिए। जल नीति सुबह खाली पेट करनी चाहिए। गर्दन थोड़ी सी टेढ़ी करने के बाद वो पानी अंदर चला जाएगा और लेफ़्ट नोस्ट्रल से पानी बाहर आने लगेगा। खड़े रह के जल नीति कैसे करते हैं ये हम देखेंगे। लेफ़्ट नोस्ट्रल में पानी डालना है तो फिर लेफ़्ट हैंड में ही जल नीति पॉट लेना है और थोड़ा सा हाथ ऊपर करते ही पानी अंदर चला जाएगा और राइट से पानी बाहर आने लगेगा। हैंकी या नैपकिन से पूरा नोज़ साफ़ करना है, अंदर का पानी पूरा बाहर निकल जाएगा। आँख में पानी आना ये नॉर्मल है। खड़े रह के आपको बाहर सांस फेंकनी है और अपने सिर को थोड़ा मारना है पीछे से। जो पानी बचा हुआ है अंदर वो सब बाहर आ जाएगा। कपालभाति करनी है। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना और जल नीति ट्राई कीजिएगा। सिर्फ 1 सेकंड का ही डर है, उसके बाद आपका डर चला जाएगा। बहुत इजी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नमस्कार।